Subscribe to our YouTube channel and don't forget to press the bell icon to get all the latest updates. This is an ordinary home in Kerala with an extraordinary story. It is a story both of how contagious the coronavirus can be, but also how you can recover from it whether you're in your 80s or you're 8 years old. And really, this is a story with a happy ending. We're here to introduce you to this family in which 10 people, the youngest and the oldest member, were both tested positive for the virus. And now all of them, that's the great part, all of them are okay and back at home. Or yaha, the smallest member to get the virus was little Adil here. And Adil is here. And the oldest member to get the virus was Adil's Dadaji. And Dadaji is also here. And remember, this was a home where 10 people got the virus. But I'm going to start with the littlest one. Adil, how old are you? 10. And how many days were you ill? 30. And you were in hospital? Yes. Were you scared? No. Yes or no? No. Okay. So tell me, what did it feel like? Good. Good only? You were not scared at all? What were you thinking all those days when you were in hospital? What did you do with your time? Drawing. What did you draw? You'll show me later. What did you draw? Pictures. So a child thinks it was no big deal. He shrugged his shoulders and he said, I was drawing. But it was a big deal for the rest of the family because think he was 10, but there was an elderly person. And then by the end of it, all 10 people in this family had the virus. So they're also being careful. The reason we're doing it like this is because, we don't want to enter the home right now. They've just come back. And that's why we are filming in this way. Dadaji, aapse poochungi, chote Adil ko to ho gaya, aapko bhi ho gaya virus? Ho gaya tha. Achha, phir aapko dar laga? Nahi, dar nahi laga. Main hamara khudaak se dua kiya, jo kuch hai, anubhav karna mangda bolke. Lekin mere liye bohut khyal kiya, ye government, aur ye jo apna health minister, hamara jo chief minister, वो हॉस्पिटल का जो स्टाफ है उसका प्रिंसिपल सुपरिंटेंडेंट सब लोग जो है बहुत अच्छा तरफ से जैसा घर के जैसा हमारा बच्चे लोग के जैसा मेरा खिदमत वो लोग किया. तो आप कितना दिन हॉस्पिटल रहे दादाजी? मैं 43 days था. तो आप अपना उस समय क्या सोचते रहते थे, क्योंकि आपकी तो आपकी उम्र क्या है? मेरा 82 years उम्र है. सो दादाजी इज 82 and Adil is 10. And did you know Dadaji was also ill at that time? No. You didn't know? You didn't meet Dadaji? हाँ. तो दादाजी उस समय आप अपने माइंड में क्या सोचते थे? देखो मैडम, मैंने दो बाईपास ऑपरेशन किया, ओपन हार्ट सर्जरी और प्रोस्टेट का ऑपरेशन किया. ये सब कुछ होते हुए भी हम हमारा हिम्मत के साथ रह गया. क्यों? ये जो अनुभव है वो पार करना पड़ेगा. लेकिन वो हमारा इसे नहीं, मैं हमेशा यही दुआ किया, ये मालिक जो कुछ मैं कुछ गलती करके आया नहीं है. मेरा बच्चा घर में आया, हमारे बच्चे को नहीं मंगता करके बोल सकते वो ही नहीं, तो उस वजह से हो गया. हमारा 10 मेरा भाई औरत और बच्चे लोग सब मिल के हो गया. लेकिन इस मालिक ने ये खुदाबंद करीम ये आसमान और ये सूरज ये चांद ये सब कुछ बनाया हुआ, ये सब इसलिए हुआ इंसान कुछ नहीं, इतना बड़ा अमेरिका लेकिन वहाँ जो है संभालने की नहीं सकता. लेकिन 3.5 crore जो हमारा 130 crore पॉपुलेशन है हिंदुस्तान में, लेकिन ये केरला में 3.5 crore है. लेकिन यहाँ का चीफ मिनिस्टर और यहाँ का जो है हेल्थ मिनिस्टर, ये लोग रात को वो बोला तुम लोग सो जाओ. हम नहीं सोएगा. हम हमारा जनता का सेवा के लिए कैसा करना पड़ेगा वो सब कुछ करेगा. तो वो बहुत अच्छा, आप सरकार से खुश हैं? बहुत खुश है. लेकिन आपने कहा सरकार ने किया, मालिक है, ऊपर अल्लाह है, लेकिन आपकी अपनी हिम्मत भी तो है. हाँ, हिम्मत भी है. लेकिन देखिए मैडम, हमारा हिंदुस्तान में हमारा जो प्राइम मिनिस्टर, वो प्राइम मिनिस्टर ने
कॉन्फ्रेंस करके सब चीफ मिनिस्टर्स को, उसने हमारा जो चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन, वो एकदम वो कोई पॉलिटिक्सल नहीं देगा और सब ऑर्डर ओबी करके यहाँ ये किया था। तो आप सब खुश हो और पॉलिटिक्स नहीं चाहते। दादाजी बहुत अच्छा बोले। सर आप बताइए, काफ़ी टेंशन रहा होगा। आप आदिल के फादर हैं? नहीं, आदिल के फादर कौन से? अंकल हैं। अंकल हैं। अच्छा अच्छा, तो ये हैं छोटे से आदिल। यस यस, ये हैं आदिल। तो जब ये हुआ और 10 लोगों को हो गया, तो पहले तो ये जो घर था इसको क्या सबको छोड़ना पड़ा? ये पहले मेरे पिताजी को ये जो पॉजिटिव आया, पॉजिटिव आने के बाद में फिर मैं था पिताजी के साथ हॉस्पिटल में। हाँ। तो मुझे भी उधर साथ में रहा, इसलिए मुझे भी टेस्टिंग किया मेरा भी। फिर बाद में घर का एक एक लोगों को साथ साथ लेके जाना पड़ा, फिर घर खाली होके एकदम सभी लोगों को लेके गया। तो ये जो घर था, ये घर हम आपको दिखा देते हैं। दिस हाउस बेसिकली द फैमिली हैड टू, मोस्ट ऑफ द फैमिली वेंट टू द हॉस्पिटल एंड सो द हाउस बेसिकली हैड टू बी लेफ्ट। सो हु लुक्ड आफ्टर द हाउस? घर का देखभाल किसने किया? हमारा जो बाजू में हमारा मास्टर जी जो विनोद मास्टर जी यही खड़े हैं। नहीं अच्छा, मास्टर जी, अच्छा अच्छा, ओके। दिस सो द लोकल नेबर्स हियर, यू कैन सी देम स्टैंडिंग, दे हेल्प्ड, दे हेल्प्ड। एंड मोस्ट ऑफ द जो यहाँ का जो सोशल वर्कर्स है, जो भी है, जो पार्टी के लोग है, जो भी वो लोगों को हमारा फैमिली के लिए एवरीडे जो भी नेसेसरी एसेंशियल कॉमोडिटीज होते हैं जो भी है सप्लाई किया, वो लोगों ने बहुत सारा अच्छा सपोर्ट किया। अच्छा। और गवर्नमेंट का भी तरफ से, हेल्थ डिपार्टमेंट और हमारा जो पंचायत है वहाँ से सब बहुत सारा। सो योर उस समय पर काफ़ी टेंशन हुआ होगा आप लोग सबको भी, हुआ क्या? एक्चुअली टेंशन ये बात है कि पिताजी सर एल्डरली और बहुत सारा बीमारी उनको था। एक्चुअली वो COPD पेशेंट थे। हाँ। और साथ ही साथ हार्ट का मरीज है, साथ ही में उनको BPH का जो प्रोस्टेट, तो बहुत डरे हुए थे फादर के लिए, दादाजी के लिए। यहाँ पे मैं आती हूँ सर, यहाँ आऊँ ना, यहाँ आऊँ। सो इन केस यू आर वंडरिंग व्हाई वी आर टॉकिंग लाइक दिस, हॉस्पिटल से आए हुए कितना दिन हो गया है? मेरा अभी आके 25 दिन हो गया। हाँ, लेकिन देयर स्टिल अ बिट हेजिटेंट अबाउट लेटिंग पीपल इन, व्हिच इज व्हाई वी आर हैविंग टू शूट इन दिस स्लाइटली ऑकवर्ड वे। उस समय सबसे माइंड में क्या डर हो रहा था? मेरा बीबी 9 महीने प्रेग्नेंट था और उसको भी ये आया, पॉजिटिव आया कोरोना का, और मेरे को पहले आया, बाद में 10-15 दिन के बाद मेरा बीबी को भी है। वो 9 मंथ्स प्रेग्नेंट है। उसके बाद बहुत डर लगा था। बाद में हॉस्पिटल वाले लोग, हेल्थ वाला लोग फ़ोन करके हम लोग को बहुत सपोर्ट करता था। उसके बाद मेरा वाइफ हॉस्पिटल एडमिट आया 17 दिन के बाद। बाद में उसको ऑपरेशन करना पड़ेगा बोला था डॉक्टर। अच्छा। बहुत डरा था। अच्छा, तो फिर क्या हुआ? उसका बाद 7 दिन के बाद मेरा वाइफ का डिलीवरी सर्जरी हो गया। बाद में मेरे को मेरा बच्चा पैदा हुआ, उसको भी कोरोना पॉजिटिव आएगा उसका डर था। उसका बाद 3 दिन के बाद उसका नेगेटिव आ गया। अच्छा, वेरी गुड। सो हिज वाइफ वाज कोरोना पॉजिटिव एट अ टाइम दैट शी वाज प्रेग्नेंट एंड शी वाज अबाउट टू डिलीवर, बट द बेबी इज फ्री फ्रॉम कोरोना। आपको भी हुआ था क्या सर? यस यस। हां, आपको भी? अच्छा, मैं वहाँ पे जाती हूँ आपके पास। तो जब पूरा फैमिली को हो गया, तो फैमिली की हिम्मत और फैमिली का अच्छा मूड, जैसे स्पिरिट्स हाई, किसने रखे? किसने गुड मूड? दादाजी, फैमिली का मूड किसने बनाए रखा? क्योंकि यहाँ अम्मी को भी हो गया ना। आपको भी हो गया? अभी ठीक हो? थम्स अप दिखा दो, थम्स अप दिखा दो। हाँ, अभी अम्मी ठीक है। अच्छा दादाजी, मूड किसने बना के रखा कि भाई स्ट्रांग रहो? हम उसको ये लोग को नसीहत देता था। हाँ, कैसे? वो ये नसीहत देता था, कुछ डरने का नहीं है। वो लोग सब घर में आ गया वापस, लेकिन मैं हॉस्पिटल में, हमने हर रोज़ फ़ोन करेगा, ये जो मास्टर है वो हमारा बच्चे के जैसा है। उसने सब मास्टर इज हियर एंड दे आर रेफरिंग टू द विलेज स्कूल मास्टर हियर हु इज बीइंग वेरी मॉडेस्ट। हाँ दादाजी, तो उसने सब दिन फ़ोन करेगा और हॉस्पिटल में मैसेज भेजेगा, जो कुछ तुम फिक्र मत करो, लेकिन हमने ये लोग भी बोलेगा सच्चाई के साथ, जो घमंड से नहीं चलना, ईमानदारी से जीना, जो नेक रास्ता में चलो, खुदा की डर रखो, बेटा तुम लोग अच्छा रहेगा। लेकिन ये ज़माना ऐसा हो गया, हम कुछ है, ये मैं कुछ है करके, हम कुछ नहीं। ये कमारा जिंदगी में ये करोड़ों रुपया के फ़ायदा क्या है?
कुछ फायदा नहीं। ये अभी यहाँ जो है बहुत बड़ा करोड़पति, उसका घर में कार बेर रखा, चला नहीं सकता है, उसको रेशन पाने के लिए जा नहीं सकता है, टाइम फिक्स किया। लेकिन इससे सब, मैं एक दिन डॉक्टर मेरे को बोला तुम्हारा नेगेटिव हो गया दो, सच्चा बात बोलेगा तीन नेगेटिव हो गया। तो मेरे को बोला प्रिंसिपल ने, आपका देखो ये उम्र है अब थोड़ा, और जरा हम लोग केयरफुल किया है। तो मैंने बोला देखो प्रिंसिपल, आई अप्रिशिएट यू, यू एंड योर ऑल स्टाफ, योर सिस्टर, वो सिस्टर्स लोग जो है, क्या मैडम हमको वो लोग ने ये किया सेवा, एसी रूम है ना, वो टॉयलेट नहीं है उसमें, सब लोग वो लोग करेगा, वो लोग कितना सिंसियरली किया, हमारा बच्चे लोग का ऐसा किया। अब मैं दादाजी आपसे पूछूंगी, आपसे और आदिल से, बाकी देश में इतना केरला जैसा गुड न्यूज़ नहीं है, बहुत स्टेट्स में प्रॉब्लम हो रहा है, आप बाकी देश वालों को क्या मैसेज देंगे दादाजी? देखो सब लोग को मैसेज यही देने का है, सब जो जितना हो सकता है अपन खुद ज़रा दूर रहने का, संभालने का, कोई किसी का गलती नहीं। जो हमारा जो प्राइम मिनिस्टर बोला 130 करोड़ पॉपुलेशन है हमारा इंडिया में, हमारा जो इंडिया ऐसा कोई धनवान नहीं है, गरीबी राज्य है, फिर भी हम लोग आप लोग साथ में रहो, जो हमारा जो गवर्नमेंट का कंडीशन से उसको फॉलो करो। वेल डन दादाजी। अब आदिल, व्हाट आर यू गोइंग टू से एज योर मैसेज टू ऑल चिल्ड्रन? व्हाट डिड यू लर्न फ्रॉम योर टाइम इन हॉस्पिटल? डिड इट चेंज यू? यस। हाउ? टेल मी। इंग्लिश दर बना, हिंदी में कि इंग्लिश? इंग्लिश। इंग्लिश। व्हाट इज योर मैसेज टू ऑल लिटिल चिल्ड्रन हु आर योर एज? डू नॉट स्केयर कोरोना। डू नॉट स्केयर कोरोना और डू नॉट बी स्केयर्ड ऑफ कोरोना? डू नॉट बी स्केयर्ड ऑफ कोरोना, बिकॉज़ यू कैन गेट वेल। नो, एंड आर यू स्टडीइंग और यू जस्ट बीइंग नॉटी? स्टडीइंग। एंड यू वांट टू से समथिंग? स्टडी। व्हाट आर यू डूइंग? व्हाट्स व्हाट आर यू लाफिंग एट हिम? यू आर लाफिंग एट हिम? नथिंग। व्हाट्स योर नेम? Kumari. You were not, you did not get corona, no? No. Did you get? No. Okay. Okay, Adil, quickly tell me last message. Nothing. Nothing. What do you want to be when you grow up? Police. Police. Well done. Okay. So this is a happy story. You need happy stories at a time like this. Also, of this extraordinary family who kept their spirits up, 10 members tested positive. Dadaji, who was 82 years old, little Adil, who was 10 years old, both well, everybody back at home, a new life in the family, also free from corona. Remember, as he said, and they're fully recovered now, and which is why I put my hand on him, in case you're wondering, because the stigma also has to end. There should be no stigma against those who have been infected and are well and are absolutely okay to meet and interact with. As Adil said, do not be scared of corona. And as Dadaji said, but follow the precautions that you need to.